हेलो, आज मैं एप्रन गर्ल आप लोगों को बताऊंगी वेजिटेरियन कीटो डाइट के 2 स्नैक्स बनाना। स्नैक्स बहुत ही टेस्टी हैं और रेसिपीज बहुत ही आसान। बेस्ट बात यह है कि हमने एक्सपर्ट डाइटिशियन से मैक्रो काउंट्स भी लिए हैं, जिन्हें आप रेसिपी के एंड में देख पाएंगे। सबसे पहले प्लीज हमारे चैनल, हमारे पेज को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए और इस वीडियो को शेयर कीजिए। हमारी पहली डिश है स्पेशल कीटो पोहा। स्पेशल कीटो पोहा बनाने के लिए मेन इंग्रेडिएंट है फूल गोभी। हम एक फूल गोभी लेते हैं, अब इसे कस लेते हैं। यूं टुकड़ों को तोड़ तोड़ कर कसना ज्यादा आसान होता है। कीटो डाइट के लिए पूरे दिन भर में कार्बोहाइड्रेट बहुत ही कम मात्रा में खाने होते हैं, करीब 20 से 50 ग्राम। इसलिए हम नॉर्मल चावल का पोहा यूज नहीं कर रहे हैं, उसमें बहुत कार्ब्स होते हैं। वैसे आप कोई भी डाइट फॉलो करने से पहले डाइटिशियन की सलाह जरूर लीजिएगा। ये देखिए, पूरी गोभी ठीक से कस गई है। अब एक पैन में एक बड़ा चम्मच नारियल तेल डालते हैं। यहाँ मैंने एक्स्ट्रा वर्जिन कोकोनट ऑयल यूज किया है। इसके गर्म होने पर इसमें डालते हैं 1 चम्मच राई। राई के हल्के से चटकने पर हम डालते हैं 2 बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज कम ही डाल रहे हैं क्योंकि प्याज में काफी कार्ब्स होते हैं। और फिर डालते हैं करीब 18 करी पत्ते। इन्हें भी प्याज के साथ थोड़ा सा चलाते हैं। अब डालते हैं 2 कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च को अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज्यादा कर लीजिएगा। अब 1 चम्मच हल्दी डालते हैं, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और फिर अपना मेन इंग्रेडिएंट, ये कसी हुई गोभी। इसे ठीक से मसाले में मिला लेते हैं। आंच अगर कम है तो तेज कर लीजिएगा। इसमें डालते हैं 1 चम्मच नमक और थोड़ा भूनते हैं। नॉन वेजिटेरियंस के लिए कीटो डाइट में चिकन, एग्स की बहुत सारी डिशेस बन जाती हैं। उसमें कार्ब्स नहीं होता है, पर वेजिटेरियंस को बिल्कुल भी ये नहीं सोचना चाहिए कि कीटो उनके लिए मुश्किल है। हम बीच बीच में ऐसे ही और भी स्वादिष्ट कीटो डिशेस आपके लिए लाते रहेंगे जो 100% वेजिटेरियन हो। अब हम इसे ढककर करीब 3 मिनट के लिए और पका लेते हैं। बहुत ही जल्दी और आसानी से बन जाता है हमारा ये कीटो पोहा। वही पोहे वाला स्वाद और खुशबू, पर कीटो डाइट के हिसाब से। ऐसे ही टेस्ट और वैरायटी बनी रहेगी, तभी तो डाइट करने में बोरिंग नहीं लगेगी। 3 मिनट बाद हम ढक्कन हटाते हैं। इसमें 1 बड़ा चम्मच कटा हुआ धनिया डालते हैं और 2 बड़े चम्मच भुनी हुई मूंगफली डालते हैं। और देखिए, ये हो गया हमारा स्पेशल कीटो पोहा तैयार। अब इसे सर्व कीजिए। कीटो में क्वांटिटीज इंपॉर्टेंट है, इसलिए बनाते समय क्वांटिटीज उतनी ही डालिए जितनी रेसिपीज में बताई हैं। ये देखिए इसका मैक्रो काउंट। ये 2 लोगों को सर्व करता है और इसमें टोटल 22 ग्राम कार्ब हैं। यानी आप अगर ये आधा पोहा खाएंगे तो करीब 11 ग्राम कार्ब इंटेक कर रहे होंगे। वैसे अपनी फैमिली को भी खिला के देखिएगा, मुझे पूरा विश्वास है कि ये अलग सा पोहा सबको पसंद आएगा। अब आते हैं अपनी नेक्स्ट डिश पर, जो है कीटो मठरी। जी हाँ, हमारी फेवरेट मठरी का कीटो वर्जन। एक मठरी में बस 1 ग्राम कार्ब, कीटो के लिए बहुत ही बढ़िया। कीटो मठरी बनाने के लिए सबसे पहले हम 2 बड़े चम्मच ईसबगोल लेते हैं। इसे मिक्सी में डाल के पीस लेते हैं। ये देखिए, ये ईसबगोल पिस गया है। अब इसे अलग करके एक बड़े से बोल में डालते हैं 1 कप आमंड फ्लावर यानी बादाम का आटा, 2 चम्मच ज़ैंथन गम। ज़ैंथन गम ऑनलाइन आसानी से मिल जाती है, हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक्स दिए हैं। अब डालते हैं ये पिसा हुआ ईसबगोल और डालते हैं आधा चम्मच नमक, 1 चम्मच कसूरी मेथी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन
और 2 बड़े चम्मच देसी घी के। देसी घी को इसमें अच्छे से मिलाकर अब मिक्सचर को ठीक से गूंद लेते हैं। आटा या मैदा अपने ग्लूटेन की वजह से गूंदने में आसान होता है, पर क्योंकि बादाम के आटे में कोई ग्लूटेन नहीं होता, इसलिए हमने इसमें ज़ैंथम गम मिलाया है, जिससे ये ठीक से बन जाएगा। अपने आटे को बांधने के लिए इसमें बीच बीच में पानी मिलाते रहते हैं। पानी ज्यादा नहीं मिलाना होता और धीरे धीरे मिलाना होता है। ध्यान रखिए कि आटा गीला ना हो जाए। मछलियों के लिए थोड़ा कड़क आटा गूंधा होना चाहिए। आप जानते ही हैं कि कीटो डाइट में कार्ब बहुत ही कम खाने होते हैं। हमने मैदे की जगह आलमंड फ्लावर इसीलिए लिया है जिससे इसमें कार्ब्स ना के बराबर रहें। ये हमारा मच्छियों का आटा तैयार हो गया है। अब हम गैस ऑन करके एक कढ़ाई में देसी घी डालते हैं, करीब 1 कटोरी या थोड़ा ज्यादा, जिसमें हम मछलियां तल पाएं। देसी घी का स्वाद भी बढ़िया होता है और फ्राई करने के लिए देसी घी काफी हेल्दी ऑप्शन होता है। देसी घी का स्वाद पसंद नहीं है तो कोकोनट ऑयल यूज कर सकते हैं, पर वेजिटेबल ऑयल मत डालिएगा क्योंकि वो कंप्लीटली नॉन कीटो होता है। देसी घी को गर्म होने देते हैं। अब इस गुंधे हुए आटे में से थोड़ी सी लोई लेकर इसे हल्का सा गोल करके यूं हथेलियों से दबाकर इसे ऐसे मठरी का शेप देते हैं। अब इस कांटे से इसमें कुछ छेद कर लेते हैं। ये इसलिए कि मठरी घी में तलते समय पूरी की तरह फूल न जाए। अब इसे घी में डालते हैं। ऐसे ही और मछलियों को भी तलने के लिए डाल देते हैं। मैं यहाँ अपनी कढ़ाई के साइज के हिसाब से 3 मछलियां एक बार में तल रही हूँ। आपकी कढ़ाई जितनी बड़ी है उसी हिसाब से तलिएगा। इन मछलियों में कोई भी चीज कच्ची नहीं होती है। इसके किसी भी इंग्रेडिएंट को पकने में ज्यादा समय नहीं लगेगा, इसीलिए इन्हें तलने में भी ज्यादा समय नहीं लगता है। इनका रंग थोड़ा ब्राउन होते ही इन्हें पलट लेते हैं। थोड़ा और तलते हैं। ये अब रेडी लग रही हैं। इन्हें एक एक करके अब निकाल लिया जाए। बाकी की मछलियों को भी यूं ही तलकर निकाल लीजिए। और देखिए, ये हो गई हमारी स्पेशल कीटो मछली तैयार। ये रहा इनका मैक्रो काउंट। सिर्फ 1 ग्राम कार्ब होता है एक मछली में। आपकी कीटो डाइट के लिए परफेक्ट स्नैक है ये। इतने टेस्टी वेजिटेरियन कीटो स्नैक्स बनेंगे तो कीटो डाइट करने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कीटो करने वाले सारे फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एप्रन गर्ल के नेक्स्ट वीडियो में हम फिर एक नई रेसिपी लेकर आएंगे। तब तक के लिए बाय बाय।